अपंग में ना बारिश से बचने के लिए लगभग आधे घंटे से लगातार एक ही जगह बैठी, पाँव में समस्या। इसके बाकी साथी आगे पीछे जाती हैं, उड़ती हैं। ये पीछे देखिए, ये इस साइड भी कभी एक टहनी कभी दूसरी पे, लेकिन ये बहुत देर से इसी एक टहनी पे बैठी है, क्योंकि इसको एक तो यहाँ बारिश से बच रही, दूसरा इसका उड़ना मुश्किल है। बार बार पाँव में समस्या। देखिए कैसे पाँव ऊपर लटका कर रखा, पतंग की डोर में आने से इसका पाँव टूट चुका। ये पेड़ पर सभी मैना बारिश से बचने के लिए